वेलकम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे और इंग्लिश ग्रामर सीखने की शुरुआत आप ऑलरेडी कर चुके हैं। हम लोग लेटर के बारे में आज पढ़ेंगे। 26 अल्फ़ाबेट्स इन इंग्लिश लैंग्वेज, इन्हीं को हम लोग लेटर्स भी बोलते हैं। एंड इन लेटर्स को हम लोगों ने इंग्लिश में क्या किया है, डिवाइड किया है। वोवेल्स क्या होते हैं हम लोगों ने पढ़ा है, ए, ई, आई, ओ एंड यू। ये जो 5 है ना, ये 5 हमारे 5 वोवेल्स हैं। ये क्या हैं, सभी के सभी कॉन्सोनेंट्स हैं। सो ये डिवीज़न है लेटर्स का। इस डिवीज़न का इम्पोर्टेंस क्या है, ये फर्स्ट वन इज स्पेलिंग ऑफ वर्ड्स, राइट। जब बिगनर्स ना वर्ड्स के स्पेलिंग सीखना शुरू करते हैं, उनको वोवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स की जानकारी बिल्कुल होनी चाहिए, तभी तो जा कर के हम CVC जो वर्ड्स होते हैं बिल्कुल बेसिक, जैसे CAT कैट, RAT रैट, ऐसे वर्ड्स को प्रोनाउंस करना सिखाते हैं बच्चों को। और सेकेंड, प्रोनाउंसिएशन ऑफ वर्ड्स। लेटर्स को हम क्या कह सकते हैं, अ मार्क और सिंबल यूज्ड टू रिप्रेजेंट एन आर्टिकुलेट साउंड। ये एक मार्क है, एक सिंबल है। कैसा दिखता होगा, सपोज ये हमने लिख दिया और एक छोटे से बच्चे से पूछा ये क्या है, तो उसके मुंह से, उसके माउथ से जो आवाज़ निकलेगा वो क्या निकलेगा, दिस इज एह। ये ए है, हम हिंदी में लिखे तो ए है ये, और जब इसका फोनिक साउंड देखेंगे तो ये ए एह, राइट। तो जो हमने आर्टिकुलेट किया, जो हमने बोला, जो हमने साउंड प्रोड्यूस किया, उस साउंड को अगर हम एक इमेज का नाम दें, इमेज की तरह रिप्रेजेंट करें, तो वो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। अगर हमने बोला बी, बाह, तो वो कैसा दिखेगा, वो ऐसा दिखेगा। अगर हमने बोला वी वी वी, तो कैसा दिखेगा, वो ऐसा दिखेगा। तो ये हो गया आर्टिकुलेशन एंड इट्स रिप्रेजेंटेशन, कि हम जो बोल रहे हैं, जो लेटर बोल पा रहे हैं, उसको हम दिखाएंगे कैसे, उसको फिगर आउट कैसे करेंगे, रिप्रेजेंट कैसे करेंगे। सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ लेटर, अ मार्क और सिंबल यूज्ड टू रिप्रेजेंट एन आर्टिकुलेट साउंड। होप यू गॉट टू नो। अभी लेटर्स को हमने 2 पार्ट में बांट दिया है, वोवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स। ये जो वोवेल्स हमारे पास है, हाउ मेनी वोवेल्स वी हैव, 5 वोवेल्स इन हैंड। बट बिफोर वी गो, वी मस्ट नो द डेफिनेशन ऑफ वोवेल्स। इट इज एक्चुअली, इट मेक डिस्टिंक्ट साउंड बाय इटसेल्फ। ये अपना एक अलग साउंड प्रोड्यूस करता है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है साउंड प्रोड्यूस करने में। कैसे आप इसको बाइफर्केट कर पाएंगे, डिस्टिंग्विश कर पाएंगे, जब हम किसी कॉन्सोनेंट का उच्चारण करते हैं। आप करके देखिए, हमने बोला ए, राइट, हमने बोला ए, तो इसके साथ कोई जॉइंट साउंड नहीं आ रहा है। लेकिन जब आप बोलेंगे बी, जब आप बोलेंगे बी या बा, सो यहाँ पे क्या आ गया, बी, इसको लिखेंगे कैसे, ब प्लस ई, तभी तो जा कर के होगा ये बी। सो बी प्लस आई का साउंड यहाँ पे आपको आएगा। आप जब बोलेंगे सी, मीन्स सी प्लस आई का साउंड यहाँ पे आएगा। आप जब बोलेंगे डी, तो डी प्लस आई का साउंड आएगा। मीन्स कॉन्सोनेंट वो हैं जो वोवेल के मदद के बिना अपना साउंड नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं। वोवेल्स क्या हैं, इंडिपेंडेंट लेटर्स हैं इन द सेंस ऑफ इट्स साउंड। तो ये आपने देख लिया, ये वोवेल के डेफिनेशन हो गए। एंड कॉन्सोनेंट्स के डेफिनेशन क्या हो गए, कॉन्सोनेंट्स के डेफिनेशन है कैन मेक साउंड बाय द एड ऑफ वोवेल्स। वोवेल्स की मदद से जिनका साउंड हम निकालते हैं वो कॉन्सोनेंट हो गए। अभी वोवेल जब ये 5 है, ए, ई, आई, ओ, यू, तो इसके अलावा हम लोग पढ़ते हैं सेमी वोवेल्स। सेमी वोवेल्स, दीज आर 2 इन नंबर। सेमी वोवेल्स आर 2 इन नंबर। सो सेमी वोवेल्स को आप कैसे पहचानेंगे वर्ड में, कि अगर उसमें W एंड Y आया है तो वो सेमी वोवेल है। उसके लिए एक छोटा सा क्लू हमने आपको दिया है, व्हेन दे डोंट बिगिन अ वर्ड और साइलेबल। अगर किसी वर्ड की शुरुआत W या Y से नहीं हो रही हो, W एंड Y वर्ड के बीच में हो या एंड में हो, तो बीच में और एंड में होने से वो सेमी वोवेल का काम करता है। लेकिन अगर शुरुआत में वो वर्ड आ जाए W एंड Y, तो वो सेमी वोवेल का काम नहीं करता। इसको एक एग्जांपल से आप समझिए। सपोज वर्क,
WORK। यहाँ पे आप देखें वर्क में वर्क वर्ड जो है इसकी शुरुआत ही W से हुई है, तो W यहाँ पे सेमी वोवेल नहीं हुआ। ओके, आप इन दो एग्जाम्पल्स को देखिए, क्राई एंड फ्लो। यहाँ पे क्राई CRY, यहाँ पे Y कहाँ पे आया है, एंड में आया है, तो इस प्लेस पे Y सेमी वोवेल का काम कर रहा है। फ्लो में W एंड में आया है, तो इस पोजीशन पे ये सेमी वोवेल का काम कर रहा है। लेकिन जब W चाहे Y, यॉक, YOLK, यॉक, आप देख लीजिए यहाँ शुरू में ही आ गया है, बिगिनिंग में ही आ गया है, यहाँ पे ये सेमी वोवेल का काम नहीं कर रहा है। तो उम्मीद है आप सेमी वोवेल को अच्छे तरह से पहचान गए, वोवेल्स को अच्छे तरह से पहचान गए, कॉन्सोनेंट्स को आप पहचान गए। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इन वोवेल्स एंड कॉन्सोनेंट्स के अलग अलग साउंड्स के बारे में बताऊंगा, क्योंकि हमने बेसिक ग्रामर की शुरुआत करी है और मैं नहीं चाहता कि आप एक सिंगल और स्मॉलेस्ट इवन जो कंसेप्ट है उसको मिस करें।